बिंद गोपाल गुर गुर पूरन नारायण गुर दयाल समरथ गुर गुर नानक पतत उदाहरण है पर तख देहे पार ब्रह्म स्वामी आद रूप पोखण परण सतगुर गुर सेव अलख गत जाके श्री रामदासो तारण तरण चवर शतर तखत दे मालक साहेब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दी पावन हजूरी विच सज बैठी गुरु प्यारी खालसा साध संगत जी फतेह प्रवान करो। वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। धन धन श्री गुरु रामदास साहिब सच्चे पातशाह जी दे प्रकाश दिहाड़े नू समर्पित गुरद्वारा श्री गुरु सिंह सभा जवाहर कलोनी पंजाबी महला फरीदाबाद दे विच आप सरबत संगतां हाजरीन हो विशेष उपराला युवा पीढ़ी ने कीता है और इस गुरताम दे प्रबंधक जन सहयोग कर रहे ने जो इत्थे आप संगता सोढ़ी सुल्तान पातशाह नू याद कर रहे हो और सिख जगत दे विच सिरमौर सेवावां निभाउण वाले महापुरश ब्रह्म वेते बाबा बुढ़ा जी उन्हां नू वी आपां याद कर रहे हां। लंबेरा समा उसे ही जगह ते सेवा विच हाजरीन रहे सिंह साहब ज्ञानी जसविंदर सिंह होनी आप सरबत संगत नू गुरु रामदास पातशाह बाबा बुढ़ा जी दे संखेप जीवन सरवण करवा के हटे ने। आओ श्री गुरु रामदास पातशाह दी जो अगम्मी वड्याई है उसनूं गा करके अपने जीवन नूं सफला करिए। गुरु ग्रंथ साहिब सच्चे पातशाह ने गुरु दे रुतबे बाबत ए बचन कहे ने जग जीवन जगन्नाथ जल थल मह रहया पूर बहो बिद वर्णन सतगुर गुर सेव अलख गत जाकी श्री रामदास तारण तरण। किंदे जेड़ा परमात्मा हर जरे विच जोत बन के समाया है हर अख दी रोशनी है हर जिसम दी रूह है जेड़ा खाली भांडियां नूं भरन वाला है चाहे वह दौलतां शोहरतां ने यह तन की झोली है चाहे मन की झोली है नाम नाल भरन वाला ऊणियां नूं पूरे करन वाला जेड़ा परमेश्वर है ऐसे गुरु पातशाह दीन दुनिया के मालक अकाल पुरख गुरु रामदास पातशाह दे रूप विच दुनिया ते प्रगट होए और जेड़ा भी गुरु रामदास पातशाह दे दर ते झुक जावेगा सेवा करेगा सजदा करेगा
ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਰੋਗਾਂ ਤੋਂ ਸੋਗਾਂ ਤੋਂ 84 ਲੱਖ ਜੂਨਾਂ ਤੋਂ ਪਾਰ ਲੰਘੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਹੀ ਉਹ ਨਾਮ ਦਾ ਜਹਾਜ਼ ਨੇ ਜੋ ਭਵਸਾਗਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਤਨੇ ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਕਥਾਕਾਰ ਬੁਲਾ ਲਵੋ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਬੁਲਾ ਲਵੋ, ਵਿਦਵਾਨ ਰਾਗੀ ਢਾਡੀ ਬੁਲਾ ਲਵੋ, ਇੰਨਾ ਕੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਸਾਗਰ ਚੋਂ ਇੱਕ ਕਤਰਾ। ਅਲੱਖ ਲਫਜ਼ ਵਰਤਿਆ ਹੈ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਲਈ ਬਾਣੀ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦੀ ਗੱਤ ਉਹਦੀ ਵਡਿਆਈ ਸੁਰਤੀ ਦੀ ਪਕੜ ਤੋਂ ਬਾਹਰੀ ਹੈ, ਸੁਰਤੀ ਦੀ ਔਕਾਦ ਪੁੱਜੇ ਵਾਲੀ ਹੈ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸਾਗਰ ਹੈ। ਐਸੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਬਾਰੇ ਭੱਟਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਗੁਰ ਕਰ ਮਨ ਮੇਰੇ ਤਾਰਨ ਤਰਨ, ਸਮਰੱਥ ਕਲਯੁਗ ਸੁਨਤ ਸਮਾਧ ਸ਼ਬਦ ਜਿਸ ਕੇਰੇ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਵੇਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪੇਗਾ, ਉਹਦੇ ਬੋਲ ਸੁਣ ਲਵੇਗਾ, ਉਹਦੀ ਬਾਣੀ ਸੁਣ ਲਵੇਗਾ, ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਟਿਕਾ ਲਵੇਗਾ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸਹਿਜ ਸਮਾਧ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇਗੀ, ਭਾਵ ਉਹਦਾ ਮਨ ਟਿਕੇਗਾ, ਗਿਆਨ ਹਾਸਲ ਹੋਵੇਗਾ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਮਿਲੇਗੀ, ਉਹਦੇ ਸੋਗ ਉਹਦੇ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਮਿਟ ਜਾਣਗੇ, ਔਰ ਕਲਯੁਗ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਭਿਅੰਕਰ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਗਰ ਚੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਰ ਲੱਗ ਜਾਵੇਗਾ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਐਸੀ ਹੈ। ਬੜਾ ਸੁੰਦਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਅੱਗੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਹਰ ਬੁੱਧ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਚਾਹਤ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਗੁਰ ਕਰ ਮਨ ਮੇਰੇ। ਕਈ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਕਰਾਮਾਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਔਰ ਦਾਵਾ ਵੀ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਦੀ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕਰ ਬਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸਿੱਖੀ 'ਚ ਕਰਾਮਾਤ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਬਾਣੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ। ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਖਲੋਤਾ ਹੀ ਕਰਾਮਾਤ 'ਤੇ ਹੈ। ਸਾਫ਼ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਕਰਾਮਾਤ ਹੈ, ਜੇ ਤੂੰ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪੇਗਾ ਤੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿੱਧ ਖਜ਼ਾਨੇ ਆਉਣਗੇ, ਰਿੱਧ ਤੇ ਸਿੱਧ ਹਾਸਲ ਹੋਵੇਗੀ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਧ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਅਜ਼ਮਤ ਲਈ ਆਇਆ ਹੈ, ਕਰਾਮਾਤ ਲਈ ਆਇਆ ਹੈ। ਬਾਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਾ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰ ਨਾਥ, ਨਾਮ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਸਿੱਧ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਗਲੂਏ ਮੁਬਾਰਕ ਚੋਂ ਨਾਮ ਬੋਲ ਬਣ ਕੇ ਨਿਕਲੇ, ਜਿਹਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਟਿਕ ਜਾਵੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਦਾ ਮਾਲਕ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਰਾਮਾਤੀ ਹੋ ਨਿਬੜਦਾ ਹੈ। ਹੀ ਵਿਲ ਗੋਟ ਆਲ ਦਾ ਸਪਿਰਚੁਅਲ ਮਿਰੈਕੂਲਸ ਪਾਵਰਸ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਨੱਚਦੀਆਂ ਨੇ। ਬਾਣੀ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝਾਉਂਦੀ ਹੈ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਬਖਸ਼ਣ ਵਾਲੇ ਬਖਸ਼ਿੰਦ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਜਿਹੜਾ ਰਾਮਦਾਸ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਭਾਈ ਨੰਦ ਲਾਲ ਜੀ ਨੇ ਫਾਰਸੀ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਤੱਕ 5 ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਨੇ। ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਜੇ 10 ਨਾਮ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਨੇ ਫਿਰ ਚੰਡੀ ਦੀ ਵਾਰ ਦਸਮ ਗ੍ਰੰਥ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 10 ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਨੇ। ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਉਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਤੇ ਆਏ ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਗੁਰ ਤੇ, ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸੈ ਹੋਈ ਸਹਾਏ, ਅਰਜਨ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਨੂੰ ਸਿਮਰੋ ਸ੍ਰੀ ਹਰ ਰਾਏ, ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਧਿਆਇਆ ਜਿਸ ਡਿੱਠੈ ਸਭ ਦੁੱਖ ਜਾਏ, ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਆ ਘਰ ਨੌ ਨਿਧ ਆਵੈ। ਇਹ ਹੋ ਗਏ 9 ਨਾਮ। 10ਵਾਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਬਾਹੇ ਗਹੇ ਕੀ ਲਾਜ ਅਸ ਗੋਬਿੰਦਾਸ ਤੁਹਾਰ। 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦਾ ਇਹ 10 ਨਾਮ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਨੰਦ ਲਾਲ ਨੇ ਲਿਖੇ ਨੇ। ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ 6 ਨਾਮ ਲਿਖੇ ਨੇ 6 ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ।
फिर जिहड़ा भाई गुरदास दूजा है उन्हें अगे अगलियां पातशाहियां दे नाम लिखे ने। खैर भाई नंद लाल जी ने नाम लिखे ने नाल नाल परशियन विच फारसी विच डेफिनेशन भी दसा नावां दी दित्ती है। गुरु रामदास पातशाह दी शान विचो गुरु गोबिंद सिंह महाराज दे 52 कवियां चो सिरमौर कवि भाई नंद लाल अपनी पुरजोर कलम दा साढ़े सामें प्रगटावा करदे होए बचन करदे ने राय करामात इंतहाए शरूहे हर जिसम अलफे बादी अला तू अजहर इसम। इहदे अर्थ समझियो भाई साहिब भाई नंद लाल कहिंदे राय भाव रामदास दा पहला रारा ये अर्थ रखदा है कि गुरु रामदास साहिब सच्चे पातशाह अनंत बेअंत ताकतां दे मालक ने वारस ने उन्हां दा जिहड़ा शरीर है पावन उहदे अंदर जो परमेश्वर की अगमी जोत है जो हर जरे विच समाई हुई है वह निर्गुण जोत ते गुरु रामदास सरगुण स्वरूप दोवें एक मिक ने। परमात्मा विच ते गुरु रामदास विच कोई फर्क नहीं है। कहिंदे मेरी नज़र हर शरीर दे विच जिस रूह नूं वेखदी है वह रूह गुरु रामदास दी है। हर अख दे विचला जिहड़ा नूर है वह गुरु रामदास है। गुरु ग्रंथ साहिब भी तो कहिंदे ने ना धन धन रामदास गुर जिन सिरिया तिने सवारिया पूरी होई करामात आप सिरजन हारै धारिया। कहिंदे गुरु रामदास जो एक शरीर का नाम है ये मुजस्मा अकाल पुरख ने बड़ा रीझ के तैयार किया। शरीर तैयार करके उसनू सवारिया सुंदर बनाया फिर कहिंदे अपनी पूरी करामात लैके जिहड़े कहिंदे करामात है नहीं वह अर्थ समझियो अपनी समुची अजमत लैके परम ईश्वर आप सिरजन हारै धारिया उस महल विच टिक गया उस शरीर नू अकाल पुरख ने धार लिया। हुण शरीर ते अपने सारिआं दे वी रब ने ही बनाए ने पर थोड़ा जिहा फासला है। तुहाडे चों कोई ना कोई बिल्डर भी होवेगा कोई कंस्ट्रक्शन का काम करदा होवेगा जिहड़े वड्डे बिल्डर हुंदे ने ना उह की करदे ने भी जिहड़ा मकान ते वेचना है मार्केट विच उहनू ते चलंत जिहा समान लाउणगे सस्ती टाइल ला दी इट्टां ला दीआं टूटियां टुटियां भज्जियां ला के कम नबेड़ के वेच दित्ता ते जिथे आप रहना होवे ना उत्थे चंगा इटैलीअन मार्बल लाउणगे चंगियां टूटियां छूटियां लाउणगे चंगे इंटीरियर डिजाइनर लाउणगे चंगा सुहप्पण देणगे उस महल नूं क्यों आप टिकणा है। इउं समझ लो भी आपां नूं ते रंचक मात्र समय च ही बनाया है परमेश्वर ने। ये ठीक है सभना विच उहदी जोत है पर अपने खास वसेबे लई एक महल तैयार किया उस महल का नाम गुरु रामदास है। फिर की होया जी आप सिरजन हार है धारिया उस शरीर नू धारिया अकाल पुरख ने लोकाई नू तारन दे लई। हुण ओह अकाल पुरख दा सरूप ने भाई नंद लाल कहिंदे ओह जोत सरूप भी ने सरगुण भी ने शब्द सरूप भी ने। सो हर शरीर विच मैनू रूह जो दिखदी है गुरु रामदास है जो अखां दा नूर है वह गुरु रामदास है। अगे है रारे दे नाल कन्ना ते फारसी दे विच अल्फ कहिंदे ने कन्ने नूं ते व्याकरण है तुहाडे नाल जिहड़ी साझी कर रहा। हुण लफ्ज़ वरत्या है अलिफे जिहड़ा गुरु रामदास पातशाह दे नाम विचला रारे दे नाल लगा होया पहला कन्ना है। इहदा भाव यह है भी गुरु रामदास दा जिहड़ा रुतबा है
ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਚਾ ਹੈ। ਔਰ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਇਕੱਲਾ ਐਸੀ ਬੁਲੰਦ ਹਸਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਤੁਲ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਹਨੂੰ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸਭ ਉੱਪਰ, ਸਭ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤੇ ਰਹਿਬਰ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਧਰਮ ਦੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਮਨੌਤ ਹੈ, ਪਰ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਰੁਤਬਾ ਸਭ ਤੋਂ ਮਹਾਨ ਹੈ। ਦਾ ਗ੍ਰੇਟੈਸਟ ਆਫ ਆਲ ਇਜ਼ ਸੁਪਰੀਮ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਗਲੇ ਬਚਨ ਨੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਨੰਦ ਲਾਲ ਦੇ, ਮੀਮੇ ਸਾਰਾ ਪਾ ਤਕਰੀ ਮਸ਼ ਮਹਿਬੂਬੇ ਸੁਬਹਾਨੁਲ ਅਜ਼ੀਮ ਵਾਦਾਲੇ ਬਾ ਆਲਿਫਸ਼ ਦਾਇਮਾ ਬਾ ਹਕ ਮੁਕੀਮ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਨੰਦ ਲਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੀਮੇ ਮੰਮੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਰਾਰੇ ਨਾ ਕੰਨਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਮੰਮਾ ਆ ਗਿਆ ਰਾਮਦਾਸ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮੀਮ ਹੈ ਨਾ, ਮੰਮੇ ਤੋਂ ਭਾਵ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮੁੱਚਾ ਸਰੀਰ ਸੀਸ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਦਮਾਂ ਤਾਈਂ ਪਵਿੱਤਰਤਾ ਦੇ ਸਹਿਤ ਹੈ, ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਪਾਕ ਹੈ, ਔਰ ਸਮੁੱਚੀ ਲੋਕਾਈ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸਿਜਦਾ ਸਾਰੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਬੜੇ ਨਿਰਮਲ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਮੈਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੀ। ਬਾਣੀ ਦਾ ਫੁਰਮਾਨ ਹੈ, ਗੁਰ ਦਰਿਆਓ ਸਦਾ ਜਲ ਨਿਰਮਲ ਮਿਲਿਆ ਦੁਰਮਤ ਮੈਲ ਹਰੈ। ਗੁਰੂ ਬੜਾ ਪਾਵਨ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਨਾ ਗੁਰੂ ਉਹਦੀ ਵੀ ਮੈਲ ਹਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰ ਪਾਇਆ ਪੂਰਾ ਨਾਵਣ ਪਸ਼ੂ ਪ੍ਰੇਤੋ ਦੇਵ ਕਰੈ, ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਨਿਰਮਲ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਪਸ਼ੂ ਬਿਰਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਪਸ਼ੂ ਬਿਰਤੀ ਕੀ ਹੈ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ, ਆਪਣਾ ਸੁਭਾਅ ਐਸਾ ਕਿਉਂ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ 84 ਲੱਖ ਜੂਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸ਼ੂ ਹੀ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੀਟ ਪਤੰਗ ਹੀ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀ ਬਣਿਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਈ ਜਨਮ ਭਏ ਕੀਟ ਪਤੰਗਾ, ਕਈ ਜਨਮ ਗਾ ਜ਼ਮੀਨ ਕੁਰੰਗਾ, 84 ਲੱਖ ਜੋਨ ਭਰਮਾਇਆ, ਹੁਣ ਲੰਬੇਰਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੂਨਾਂ ਵਿੱਚ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਚੰਮ ਬਦਲ ਗਿਆ, ਮਨੁੱਖਾ ਜਾਮਾ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਮਨ ਨਹੀਂ ਬਦਲਿਆ, ਮਨ ਉਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਪਸ਼ੂ ਦਾ ਕੀ ਸੁਭਾਅ ਹੈ, ਰੱਜ ਕੇ ਚਾਰਾ ਖਾਵੇਗਾ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਚਾਰਾ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਦੂਜੇ ਪਸ਼ੂਆਂ ਨੂੰ ਢੁੱਡ ਮਾਰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚਾਰਾ ਵੀ ਖਾਵੇਗਾ। ਬੰਦੇ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ ਆਪਣੀ ਕਿਰਤ ਕਰ ਲਈ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਫਿਰ ਮੁਰਦਾਰ ਖਾਣ ਦੌੜਦਾ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਪੈਸੇ ਪਿੱਛੇ ਲੜਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਪਸ਼ੂ ਰੱਜ ਪੁੱਜ ਕੇ ਲੇਟੇ ਮਾਰਦਾ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਵੀ ਸੁਭਾਅ ਐਸਾ ਹੈ, ਰੱਬ ਦੇ ਗੀਤ ਨਹੀਂ ਗਾਉਂਦਾ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਛਕੇਗਾ ਫਿਰ ਦਲਿੱਦਰ ਘੇਰੇਗਾ, ਲਿਟਿਆ ਰਹੇਗਾ, ਸੌਂਕੇ ਜਨਮ ਜਾਈ ਗਵਾਵੇਗਾ। ਅਤੇ ਜਾਂ ਪਸ਼ੂ ਕਾਮੁਕ ਹੈ, ਕਾਮ ਵਸ ਹੋਇਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਦੇ 'ਤੇ ਵਾਰ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਔਲਾਦ ਪੈਦਾ ਕਰੇਗਾ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਵੀ ਇਹੀ ਸੁਭਾਅ ਹੈ, ਕਾਮ ਵਸ ਹੋਇਆ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਇਸਤਰੀ ਛੱਡ ਕੇ ਗੈਰ ਇਸਤਰੀ ਵੱਲ ਦੌੜਦਾ, ਇਸਤਰੀ ਆਪਣਾ ਮਰਦ ਛੱਡ ਕੇ ਗੈਰ ਮਰਦ ਵੱਲ ਦੌੜਦੀ ਹੈ। ਪਸ਼ੂ ਵਾਂਗੂ ਇਤਨੇ ਕੁ ਕਾਮੁਕ ਹੋ ਗਏ, ਹੋਸ਼ ਨਾ ਰਹੀ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਿਵੇਂ ਢੁੱਡੋ ਢੁੱਡੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਸ਼ੂ, ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਲੋਕ ਲੜਦੇ ਨੇ। ਸਾਡਾ ਫਰਕ ਕੀ ਹੈ ਪਸ਼ੂਆਂ ਨਾਲ, ਉਹ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਪਸ਼ੂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ 'ਤੇ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸੋਝੀ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾ ਸਕਣ। ਸਾਨੂੰ ਉਹਨੇ ਰਸਨਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਰੱਬ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਉਣ ਲਈ, ਰੱਬ ਮਿਲੇ ਨਜ਼ਾਤ ਮਿਲੇ 84 ਲੱਖ ਜੂਨਾਂ 'ਚੋਂ ਮੁਕਤੀ ਪਾਈਏ। ਜਦੋਂ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਜਪ ਪਾਉਂਦੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਕਰਮ ਅੱਗੇ ਪਸ਼ੂਆਂ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਰਤੂਤ, ਪਸ਼ੂ ਕੀ ਮਾਨਸ ਜਾਤ, ਲੱਤਾਂ ਦੋ ਨੇ, ਕਰਤੂਤ ਸਾਰੀ ਪਸ਼ੂਆਂ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਬਣਾ ਬੰਦਾ ਦਿੱਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਏਡੇ ਨਿਰਮਲ ਨੇ,
ਉਹਨਾਂ ਦਰਿਆ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਚੁੱਭੀ ਲਾਵੇ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਮਨ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਵਾਵੇ, ਉਹਦੀ ਪਸ਼ੂ ਬਿਰਤੀ ਉਹਦੇ ਵਿਕਾਰ ਧੁੱਪ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਦੇਵਤਾ ਉਹ ਨਿਬੜਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਹੋ ਨਿਬੜਦਾ ਹੈ, ਪ੍ਰੇਤ ਤੋਂ ਦੇਵ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਨੰਦ ਲਾਲ ਲਫ਼ਜ਼ ਵਰਤਦੇ ਨੇ, ਦਾਲੇ ਦੱਦੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਰਾਰਾ ਕੰਨਾ ਮੰਮਾ ਤਿੰਨ ਅੱਖਰ ਹੋ ਗਏ, ਲਗਾ ਮਾਤਰਾ ਸਣੇ, ਚੌਥਾ ਅਲਫਾਜ਼ ਹੈ ਦੱਦਾ। ਭਾਈ ਨੰਦ ਲਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦੱਦੇ ਦਾ ਭਾਵ ਤੇ ਦੱਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਅਲਫ ਕੰਨੇ ਦਾ ਭਾਵ, ਦੋ ਕੰਨੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਨਾਮ ਵਿੱਚ, ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਜਾਤ ਇੱਕ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਵਿੱਚ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਸਵਾਏ ਨੇ ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸਮਾਇਆ ਹੈ, ਸਦਾ ਉਹ ਇੱਕ ਮਿੱਕ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਆਪਣੇ ਨਿਰਗੁਣ ਸਰੂਪ ਦੇ ਪੱਲੇ ਨਾਲ ਬੱਝੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਬਾਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਸਤਿਗੁਰ ਵਿੱਚ ਆਪ ਰੱਖਿਓਨ ਕਰ ਪ੍ਰਗਟ ਆਖ ਸੁਣਾਇਆ। ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੇ ਆਪਣਾ ਆਪ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ ਲੋਕਾਈ ਤੇ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਰੂਪ ਹੈ। ਅਖੀਰਲੇ ਅੱਖਰ ਸੱਸਾ। ਹੁਣ ਰਾਮਦਾਸ ਵਿਚਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੱਸਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਭਾਈ ਨੰਦ ਲਾਲ ਪਰਸ਼ੀਅਨ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਸੀਨੇ ਆਖਰੀ ਨਸ਼ ਸਰ ਅਫਰਾਜ਼ੇ ਹਰ ਬੇਕਸ ਵਾ ਬਾਦਸਤਗੀਰੀਏ ਆਜ਼ਿਜ਼ਾਂ ਹਰ ਦੋ ਆਲਮ ਰਾਬਸ। ਕਹਿੰਦੇ ਐ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਵਿਚਲਾ ਸੀਨੇ ਭਾਵ ਸੱਸਾ ਇਹ ਐਸੀ ਅਜ਼ਮਤ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਦੀਨ ਨੇ ਗਰੀਬ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਇਕੱਲੇ ਤਨ ਦੀ ਗਰੀਬੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਨ ਦੀ ਨਿਰਮਾਣਤਾ ਨੂੰ ਗਰੀਬੀ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਜੋ ਤੇਰੇ ਦਰ ਤੇ ਦੀਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਿਰਮਾਣ ਹੋ ਗਿਆ, ਸੱਸੇ ਤੋਂ ਭਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਰ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਰੀਬੀ ਕੱਟ ਕੇ ਉੱਚਿਆਂ ਉਠਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨੀਵੇਂ ਨੇ, ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਦਇਆ ਧਰਮ ਬਖਸ਼ ਕੇ ਬੁਲੰਦ ਹਸਤੀ ਸੰਤ ਵਾਲੀ ਬਖਸ਼ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਇਹ ਅਜ਼ਮਤ ਹੈ। ਬਾਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਸਤਿਗੁਰ ਮੇਰਾ ਸਦਾ ਦਇਆਲਾ ਮੋਹੈ ਦੀਨ ਕੋ ਰਾਖ ਲਿਆ। ਜੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬਾਂਹ ਫੜਦਾ ਤੇ ਸਮਝ ਲਈ ਤੂੰ ਹਰੇ ਦੀਨ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਹਰੇ ਆਪਣੇ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਮਾਣ ਹੋਵੇਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਮੈਂ ਨਾ ਰਹੀ, ਕੇਵਲ ਤੂੰ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਐਸਾ ਦਿਆਲੂ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਤੂੰ ਕਿਤਨਾ ਵੀ ਨੀਵਾਂ ਹੈ, ਕਿਤਨਾ ਵੀ ਤੂੰ ਦੁਰਕਾਰਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਔਗਣਾਂ ਦੇ ਸਹਿਤ ਹੈ, ਗਰੀਬੀ ਵਸ ਹੈ, ਨਿਰਧਨ ਹੈ, ਗੁਰ ਕੀ ਦਇਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵੱਡ ਪ੍ਰਤਾਪ, ਤੇਰਾ ਮਰਾਤਬਾ ਬੜਾ ਉੱਚਾ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਕਦਮਾਂ ਤਲੇ ਰੁਲਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲੰਦੀ ਬਖਸ਼ਦਾ ਹੈ। ਭਾਈ ਨੰਦ ਲਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਐ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ, ਤੂੰ ਦਸਤਗੀਰੀਏ ਹੈ, ਦਸਤ ਹੱਥ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਗੀਰੀਏ ਦਾ ਮਤਲਬ ਪਕੜ ਲੈਣਾ, ਤੂੰ ਐਸੀ ਪਹੁੰਚ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨੇ ਨਾ, ਆਜ਼ਿਜ਼ਾਂ ਦੀਨ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਵਿੱਚ ਤੇ ਬਾਂਹ ਫੜਦਾ ਹੀ ਹੈ, ਪਰਲੋਕ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੇਰਾ ਜ਼ੋਰ ਪੈਂਦਾ ਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਤੂੰ ਨਿਰਗੁਣ ਸਰੂਪ ਹੈ, ਨਰਕਾਂ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਾਹੋਂ ਪਕੜ ਕੇ ਕੱਢ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਲੋਕ ਤੇ ਪਰਲੋਕ ਸੁਹੇਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਅੱਗੇ ਦੀਨ ਹੋ ਗਏ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇਹ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਰਾਮਦਾਸ ਹੈ, ਭੱਟ ਸਾਹਿਬਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਜਪਣਾ ਏ, ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਨਾਮ ਜਪੇਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਗੀਤ ਗਾਵੇਗਾ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਸਰਣ ਭੱਜ ਕਲ ਕਬ ਭੁਗਤ
मुकत सब गुरु लग भुगत दा मतलब है पदार्थ यही चाहिए ना जिंदगी बतीत करने लई तू सेवा कर गुरु रामदास दी शरण पैके तेरी झोली भर जाएगी पदार्थां नाल मुक्त 84 लाख जूना तो मुक्ति चाहुंदे आ डिप्रैशन तो चिंतावां तो मुक्ति चाहुंदे आ रोगां तो मुक्ति चाहुंदे आ शरीर नवा नरोआ चाहुंदे आ जिंदगी विचों बिघना दा विनाश होवे चाहुंदे आ कहिंदे गुरु रामदास इस लोक विच वी दुखां तो निजात दवावेगा ते जिहड़े परलोक दे दुख ने जो जमा दी मार है उत्थों वी गुरु रामदास निजात दवा दिंदा है हुण आपां महाराज दे पावन जीवन वल वधदे आं भी इन्ने बुलंद रुतबे दा मालक गुरु रामदास ऐसी महान हस्ती गुरु नानक दे घर नाल जुड़ के हो निबड़िया बचपन वेखो ते बड़ा गरीबी भरिया मफलिस बड़ा दीना वाला जदों तुसी उन्हां दे डेट ऑफ बर्थ बाबत पढ़ते हो आगाज प्रकाश बाबत पढ़ते हो 1591 बिक्रमी संमत कतक वधी दूज महाराज लाहौर दी चूना मंडी प्रगट होए कर्मा वाली मां दया कौर है भागा वाला बाप बाबा हरदास है देवनेत जिहड़ी है ना बड़ी बुलंद है जो पांच भूतक शरीर विच आया है वो शरीर मिटेगा उस जोत नू अगले पेंडे वाल चलना ही पवेगा थिरता नहीं है महल टिकिया रहन वाला नहीं है पंथ प्रकाश दे बोल ने गुर इतिहास ते केंदे ने सोडी हरिदास हरदासू दया कौर माता घर खासू ए परिवार का जिक्र हो गया केंदे माई बाप बचपन ची चलाना कर गए जो दाना पानी लिखिया सी उन्हां दे कर्मां विचो चुग के दुनिया तो चले गए पंथ प्रकाश विच जिक्र है इसी भांत बहु काल बितायो मात पिता सुरपुर मग लयो हुण घर विच गरीबी आई बाप नहीं ना रहा कमाउण वाला बासर के नानके ने नानी चल के चूना मंडी लाहौर आ गई है हुण सोडियां दा परिवार सी अमीर बड़े सन जदों बाप ना रहा ते गरीबी आउणी सी नानी जदों पास आई ते उन्हें घुंगणियां छोले उबाल के एक छाबे च पाउणे ते जेड़ी उम्र बाबा जेठा जी दी पढ़न दी सी ना गलियां विच बच्चियां नाल खेडन दी सी वो किरत दे विच लगना पै गया और जो सारी दिहाड़ी घुंगणियां वेच के कमाउंदे ने ओदी रस्त आउंदी है दाल आटा लियांदा जांदा है ते मां नानी रोटियां पका के दिंदी है चाचे ताए शरीक किसे ने बाह नहीं फड़ी किसे ने साथ नहीं दिता दुखां लद्दा जीवन हो गया बाबा जेठा जी दा कोई आसरा ना बनिया देखो बड़ी मधुर मिठी आवाज विच बाबा जेठा गलियां च जाके घुंगणियां छोले वेचदे ने लैकर गए बाजार किरपाला होका देवत मधुर बिसाला गुरप्रताप सूरज ग्रंथ दे बोल कवि संतोख सिंह जी लिखते ने होका दे दे के कहिंदे घुंगणियां वेचदे ने सुभा बड़ा दया वाला है हालात भावें गरीबी वाले ने लोड़वंद नूं बिना माया ले ही घुंगणियां दे आउंदे ने एक सिद्धांत है दुनिया दा चार पैसे ने तेरे कोल
ते यार मित्र साग संबंधी इउं मंडराउणगे तेरे कोल जिवें गुड़ ते मक्खियां मंडराउंदियां ने। पैसा ना रवे साग संबंधी मित्र छड जांदे ने, इउं डारी ला के दूर हुंदे ने जिवें मिठा मुक्कण ते मक्खियां उड़दियां ने। बड़ा मशहूर शायर होया है डॉक्टर मुहम्मद इकबाल। गुरु नानक साहब की शान विच भी उन्हें ना नज़म लिखी है, बांगे दरा पढ़ियो कदे उदी रचना। खैरो एक शेर अपनी कलम चों प्रगट करता है, कहिंदा जिनके आंगन में आमीरी का शजर लगता है, उनका हर ऐब भी जमाने को हुनर लगता है। चार पैसे ने तेरे कोल तैनू बोलन दी ना भी अकल होवे ना, तैनू सभा विच गल करन दी जाच ना होवे, औगणा नाल तू भरिया होवे, ऐबी होवे, नशे करदा होवे, ते परे पंचायत विच गल करें ते कहिंदे वो पैसे दा असर माया दी बरकत ऐसी है, लोग वाह वाह कर उठदे ने भी बड़ा गलकार बंदा है। ते दूजे बने कोई गुणवंता होवे, ज्ञानी होवे, विद्वान होवे, बड़े अल्फाज महान कढ़दा होवे, शब्द जाल होवे जेदी जुबान तो प्रगट हुंदा, परे विच बवे, पंचायत विच बवे, सभा विच बवे, सोसाइटी विच बवे, गल करे ते रंचक मात्र लोग असर नहीं करदे, क्योंकि पैसे दा भार नहीं है उहदे कोल। नकम्मा बंदा जे पैसे वाला है ते लोग उहदी बल्ले बल्ले करदे ने। गुरु ग्रंथ साहिब पातशाह ने कुछ इस तरह फुरमान कीता है, निर्धन आदर कोई ना दे, लाख जतन करे ओहो चित ना धरे। गरीब बंदा, मुफलिस बंदा, पैसे तो हीणा बंदा, उहदा कोई अदब नहीं करेगा। वो जतन भी करे भी उहदा सत्कार होवे फिर भी अमीर उहदा अदब नहीं करेगा। महाराज कहिंदे किधरे गरीब नूं लोड़ पै गई अमीर दी, अमीर दे पास गया, सामने भी अमीर बैठा होवे ते पिठ फेर लैंदा है भी कुछ मंगण आया होना, हुण रोज़ इहनूं मैं की दवां। बाणी दे बोल ने जो निर्धन सरदन कह जाए, आगे बैठा पीठ फिर आए। किधरे अमीर नू लोड़ पै जावे गरीब ताई, गरीब दा जाके बूहा खड़कावे ते गरीबड़ा बूहा खोलदा है, अमीर नू हाथ जोड़ के अदब दवेगा भी आओ, टुटा भजा मंजा होवे ते उत्ते चादर कढ़ के विछावेगा भी बैठो, ये पैसे दा असर है। महाराज कहिंदे जो सरधन निर्धन कह जाए, दिया आदर लिया बुलाए। ये सारी खेड माया दी है जो परमेश्वर ने रची है। पातशाह कहिंदे ने प्रभ की कला ना मेटी जाए, ये परमात्मा दी कला है, माया उसने प्रगट कीती। और माया करके कई बार आपां वेख्या है एक मां दी कुख चों पैदा होण वाले दो भाई जे किधरे एक घर गरीबी होवे दूजे अमीरी, एक दूजे नूं बुलाउणा छड्ड दिंदे ने। पैसे दी खेड है सारी। हुण बाबा जेठा जी दे हालात ऐसे ने, गरीबी है, तन ते पुराना लिबास हुंदा है, पैरों नंगे हुंदे ने, हाथ विच घुंगड़ियां दा शाबा हुंदा है, शरीक ताने मेणे दिंदे ने। एक दिन नानी तंग आ गई तानिया मेणिया तो, गुटों फड़ लिया अपने फरजंद नू दोते नू, भाई हरदास दे अपने दामाद दे घर नू ताला ला के चूना मंडी तो चली है बासरके वाल नूं, किसे चाचे ताए ने नहीं रोकिया, किसे शरीक ने बाह नहीं फड़ी भी जेठिया किथे चलिया है, असी पढ़ावांगे तैनू, रोजी रोटी असी खवावांगे तैनू, जदों जवानियां माणेगा उदों कमाई कर लई।
सारे खुश ने भी ठीक है, ताला लगा हरदास जी दे घर नूं। हुण मुश्किल ये है भी बासर के नानके घर भी गरीबी है ते नानी कली है। शाबा उही रहा, जगह बदल गई, कर्म वैसे ही ने। नानी घुंगड़ियां उबाल दवे, छोले उबाल दवे, बाजार वेच आउंदे ने, रस्त बस्त लैके भोजन छकदे ने। पर दया हिरदे विच बड़ी सी, कोई गरीबड़ा, कोई मुफलिस, कोई भुखा मिल जाना, दीन मिल जाना ते शाबा उहदी झोली मुदा कर देना। कवि संतोख सिंह जी ने गुरप्रताप सूरज ग्रंथ दे विच एक बचन लिखिया, कहिंदे एक सो साध तिन लियो बुलाई, हमें देहो इउं गिरा अलाई। एक साधु मिलिया जिसनूं भुख लगी है, बाबा जेठा जी नूं कहिंदा मेरी भुख मिटाओ, मुठ घुंगणियां दी उहदी झोली पाउंदे ने, उह छक लैंदा है, कहिंदा भुख नहीं मिटी हजे भी, एक मुठ होर पाई, तीसरी मुठ भी पा दित्ती। अखीर जदों साधु कहिंदा भी रज नहीं आया ते शाबा ही मुदा कर दिता उहदी झोली विच। हुण फकीर सी, पैसा है नहीं है, उहने कुछ ना दिता, चुप चाप दया दे घर बाबा जेठा जी घर नूं चले गए। अज घर रोटी नहीं पकी क्योंकि कमाई नहीं हुई, रस्त कित्थों आवेगी, नानी कित्थों ले आवेगी। बचपन दे हालात ऐसे सन, पर सानू एक गल उन्हां सिखा दित्ती, जेड़ा सिख है ना सिख, वह गुरु नानक साहब दे चलाए लंगर दी प्रथा नूं, दसवंद प्रथा नूं जीवन काल निभाउंदा है। महाराज सानू एक दया दा पाठ पढ़ाउंदे ने, लख तूं धर्म दे चिन्ह पहन लै, धार्मिक लिबास पा लै, क्योंकि हर धर्म दे अपने चिन्ह ने, अपना लिबास है, अपने धार्मिक ग्रंथ ने। कहिंदे जे तेरे अंदर दया नहीं है ते तू धर्मी नहीं बन सकता। धर्म काका है, दया मां है, ते जे मां ही ना होवे ते काका कित्थों जमेगा। तौल धर्म दया का पूत। सो दया दे विचों ही धर्म प्रगट हुंदा है, दया नालों वड्डा कोई गुण नहीं है। इसे दया चों जो गुरु नानक साहब ने सानू सिखाई सी, लंगर दी मर्यादा चली, सत संतोख दया कमावै एह करनी सार। कहिंदे सब तो वड्डा कर्म ए है, हुक्म की होया सानू, काल खाए किस हथों देह नानक राह पछाणै से। कहिंदे सिखा तू किरत करी वंड छकी, चंगा पहनी, चंगा हंडाई, चंगा खाई, पर अपनी किरत चों दसवंद जरूर कढ़ी। कोई भुखा मिले ते रोटी दे दई, तन तो नंगा मिले ते लिबास लै दई। कहिंदे जे लोकाई ते दया करेगा, हर जरे च परमेश्वर नूं पहचान लवेगा, ते सच दा राह तैनू समझ ला लभ पिया। सच की है खुदाया, कहिंदे तैनू परमेश्वर मिलेगा, तेरा जीवन सफला। भाई गुरदास कहिंदे इह साडे समें सिख इह सिधांत ते चलदे सन, गुरमुख हथ सुकथ हन, साध संगत गुरकार कमावै। गुरु घर सेवा करदे सन, फिर की करदे ने, किरत विरत कर धर्म दी, हथों देकै भला मनावै। किरत करदे ने फिर दसवंद कढदे ने, आप गवाए ना आप गणावै। फिर जेड़ा दसवंद कढ़दे सी कदे नहीं सी कहिंदे असीं दसवां हिस्सा कढ़िया है, यही कहिंदे सी पातशाह तू 100% सानू दिता है, तेरे दिते चों दसवां हिस्सा तेरे चरणा च रख चले हां, जे कोई लोड़वंद आवेगा कोई लंगर छक लवेगा। हुण आ गुरु घर दी गोल च तुसीं माया पाउंदे हो, प्रबंधक इहदे नाल लंगर चला लैंदे ने,
किधरे लंगर लगता है, किधरे दवाइया वरताइया जांदियां है, किधरे गरीब गुरबियां नूं लिबास भी दे दिते जांदे ने। यह सिद्धांत है सिख जगत का, यह दया चों प्रगट होया है। जिस देग करके खालसा प्रगट है वह दया चों ही देग प्रगट हुई है। खालसे की वैसे तेग भी दुनिया विच प्रगट है और ये सिख हामी भरन असी कह सकते हैं भी अपने भांडे नूं आप सलाउंदे ने। मुसलमान अल्लाह यार खां दे बोल ने, पंज वक्त दा नमाजी पुरश कहिंदा है, जिस रन में लड़ा बेसरो सामान लड़ा तू, सौ सिंह लिए लाखों पे जा जा के पड़ा तू। ऐ गुरु गोबिंद सिंह तेरी तेग दी ताकत ऐसी है, जिथे तेरी देग नहीं मुकदी उथे तेग भी तेरी नहीं रुकदी। जिथे दीन लई देग वरतदी है उथे दीन नू मिटाउण वाले जुल्मों सितम ढाउण वालियां नू तेग वरताउणा है। ते ऐसा बली है मुठी पर सिंग लैके लखां नू ढा लैंदा है तू। खालसा देग ते तेग नाल प्रगट है। खैर, दया चों देग प्रगट होई और बाबा जेठा ने बचपन तो ही यह गुण सानू दर्शा दिता भी मैं दयावान हाँ, मैं लोड़वंदा दियां झोलियां भरन वाला हाँ। समा आया गुरु नानक दे तख्त दे तीजे वारस गुरु अमरदास बने, पिंड उन्हां दा भी बासर के है। वह गोइंदवाल साहब सोभनीक ने हुण देशां दशांतरां तो संगत गोइंदवाल साहब जांदी है नजात हासिल करन लई, मुक्ति हासिल करन लई, गुरु दे चरण परसन लई। बासर के तो संगतां चलियां, नानी ने गुटों फड़िया दोते नूं बाबे जेठे नूं लैके, वो भी बासर के आ गई। बाणी दा फुरमान है नानक, हुकम चलाई है साहिब लगी रीत, परमात्मा दे हुकम विच जिथे जिथे दाणा पानी है तुहानू उथे चुगण जाना ही पैना है। ये कोई अपनी मर्जी नाल देश विदेश नहीं वसदा, दाणा पानी खिच के लै जांदा है। बाबा जेठा जी गोइंदवाल साहब गए, गोइंदवाल की तुलना गुरु ग्रंथ साहब ने गोबिंदपुरी नाल कीती है। हुण तुसी आखोगे गोबिंदपुरी की है, सचखंड नूं कहा है, जिथे गो बिंद वसदा है। गो कहिंदे ने धरती नूं, बिंद कहिंदे ने पालण वाले नूं। हुण जिहड़ा अकाल पुरख है वह अखां दा विशा नहीं, वह निर्गुण है। अजोत दिखदी थोड़ा है किसी नूं जो साढ़े समाई है। उहदे दो रूप ने, एक सरगुण है, निर्गुण आप सरगुण भी उही दस पातशाहियां गुरु नानक तो गुरु गोबिंद सरगुण ने, शब्दावतार गुरु ग्रंथ साहब ने। हुण जे निर्गुण नहीं दिखदा ते निर्गुण दे रहण दा महल भी नहीं दिखेगा। वह किथे रहिंदा है? सचखंड वसै निरंकार। हुण आपां इह वी तर्क कर सकते हैं भी जो दिखदा नहीं वह मन नहीं सकते। ते जे पुछो जी ये शंका क्यों, अखे असी साइंस ते आधारित जीवन जींदे आ ते साइंस नहीं मानदी। ते साइंस ते एक वड्डा तर्क खड़ा हो जांदा है, उत्थे साइंस वाले भी गोडे टेक दिंदे भी हुण की करिए। साइंस वाले कहिंदे, साइंटिस्ट लोग कहिंदे ने जी रब दिखदा नहीं इसलिए मुनकर आ असी, उत्थे रब है नहीं है, वाधू दे दावे ने। ते जे इन्हां नूं पुछो भी बंदा कादे तो बनिया, कहिंदे एक एनर्जी है, एटम्स तो बंदा बनिया है, बैक्टीरिया मोलीकूल दूजा तीजा कठ वठ होके एक बंदा बन जाता है। हुण बंदे दा वजूद परमाणु नूं एटम नूं कह दिंदे ने, दुनिया दा कोई माइक्रोस्कोप नहीं बनिया जिहड़ा एटम नूं दिखा दे। ते जे साइंस वाले नूं आखो भी तुसीं बंदे दा वजूद परमाणु तो दस रहे हो, एटम तो दस रहे हो, जीवाणु तो दस रहे हो, यह ठीक है। बैक्टीरिया छोटे मोटे सैल दिखते ने वो शीशे विच माइक्रोस्कोप विच, पर यह एटम नहीं दिखती। यह मान लिया भी है एनर्जी है, इदां ही धर्म की दुनिया च परमेश्वर है, जे नहीं भी दिखता तो भावना वाले मानते ने मौजूद है। हुण तर्क ते तर्क खड़ा, तुसीं आप
घरवाली नूं कह दिंदे हो बड़ा प्रेम करदा तैनूं, हुण जे कोई तर्क करे भी विखा प्रेम किदां दा हुंदा, लभदे फिरो प्रेम नूं। खुशबोई बड़ी आउंदी है फुल्लां चों, जे कोई आखे भी लियाओ प्रगट करो, लभदे फिरो खुशबोई नूं, तोड़ो खां फुल खुशबोई भी जांदी रहिणी। भाई जी निर्गुण नजरी नहीं आउंदा, जे बहुत भगती होवे ना, नामे देख नारायण हसे, भगत कहिंदे साडे वल वेख के हसदा सी, कई वार वेख्या इह ते आपो अपनी निगाह है ना। एक जवान है उन्हूं किलोमीटर भी दिखेगा, एक बजुर्ग है उन्हूं कोल जग पानी दा भरिया पिया नहीं दिखदा। इदां ही अध्यात्मक नज़र है, विचार दी नज़र है, जिहदी उच्ची उडारी है वह समान छूह आउंदा है, जिहदी उडारी है नहीं पल्ले कुछ नहीं मनमुख दे उहदे पादा रब है नहीं है। हुण पुछो महाराज ये खंड ब्रह्मंड सच्चे ने, सच खंड सच्चा है, कहिंदे सच्चा है तेरा खंड सच्चा है, ब्रह्मंड अगोचर दुनिया सच्ची है, भूत प्रेत सच्चे ने, शहीद सिंह सच्चे ने, कई कोट भूत प्रेत सूकर मृगाच बाणी कहती है, देर आर मिलियनस ऑफ गोस्ट, बड़े भूत ने कहते, पर अखां दा विशा नहीं। हुण निर्गुण परमात्मा सरगुण बनके गुरु अमरदास बनके दुनिया ते आया, भट्टां के आया आप नारायण, कलाधार जग मह परवरियो दैट ट्रांसेंडेंट लॉर्ड, ही केम इन टू दिस वर्ल्ड, ही हिमसेल्फ इज कॉल्ड गुरु अमरदास। हुण सरगुण है ते सरगुण ने अपने रहण लई अपने सचखंड गोबिंदपुरी वर्गा गोइंदवाल बनाया। गुरु ग्रंथ साहिब ने ना ये साफ किया है, गोबिंदवाल गोबिंदपुरी सम जलन तीर विपास बनायो, गयो दुख दूर बरखन को सो गुरु मुख देख गुरु सुख पायो। इहदा अर्थ समझियो, कहिंदे गोबिंद ने सरगुण गुरु अमरदास होके अपनी गोबिंदपुरी सचखंड वर्गा गोइंदवाल बनाया, ते जेड़ा भी गोइंदवाल आवेगा गुरु अमरदास दे चरण परसेगा, उदे गीत गावेगा, सेवा करेगा, उदा जन्मां जन्मंतरां दा दुख मिटेगा, रोग मिटणगे तन दे, डिप्रैशन सोग मिटेगा मन दा, जेड़ा उदे दर्शन ही कर लवे कहिंदे उदे जीवन विच सहज सुख प्राप्त हो जांदा है। इसे लई बाबे जेठे नूं नानी लैके बासर के गई है, महाराज दे दर ते सेवा करदे ने, नानी घुगड़ियां वाल दिंदी है, ते ब्यास दरिया ते ना एक पत्तण सी जिथों बेड़ियां लंघदियां, अजकल जिहड़ा गोइंदवाल साहिब पुल बजिया है ना इत्थे पत्तण हुंदा सी, जिथों ये राजा अकबर भी लंघिया सी जदों गोइंदवाल गुरु अमरदास की शरण आया सी। हुण पत्तण ते भीड़ हुंदी है, बेड़ी नाल दरिया पार करना है, घुगड़ियां उत्थे वेचण जांदे ने, देव ने तो ऐसी होई अज एक नानी सी ना जिहड़ी उह भी साथ छड गई, अकाल चलाना होया, पर जांदी जांदी माई गुरु अमरदास दे चरणां नाल ला गई। गुरु घर सेवा करनी, अपनी किरत करनी, गुरु अमरदास साहिब सच्चे पातशाह दे घर जदों तुसीं झात मारो, दो साहबजादे ने बाबा मोहन जी ते बाबा मोहरी जी, दो सपुत्रियां ने बीबी दानी जी ते बीबी भानी जी, बीबी दानी जी व्याहे ने भाई रामे नूं, बीबी भानी जी जवान ने, व्याहुण दी उम्र होई है, एक दिन परिवार बैठा है सामने बाबा जेठा जी सेवा कर रहे ने, गुरु अमरदास पातशाह सेवा करवा रहे सी, बौली दी सेवा चल रही सी गोइंदवाल वाली दी, ते बाबा जेठा वल वेख के दाने प्रदाने लोग परिवार दे कहिंदे महाराज बीबी भानी लई वर इहदे वर्गा लायक ते होण हार चाहीदा है, ते गुरु अमरदास दे गलुए मुबारक चों बोल प्रगट होए इस वर्गा ते फिर यही है, दूजा कोई नहीं है। इतिहास दे बोल ने पंथ प्रकाश विच ज्ञानी ज्ञान सिंह लिखदे ने, कहियो याहे सम इही है और नहीं जंग कोए,
शगन शगाई दे तबे पुन विवाह दिए सोए। कहिंदे एदे वर्गा ए शगन लगा बीबी भानी नाल विआह कर दिता गया। हुण मैं घर दा माद हाँ, ये रंचक मात्र भी जहन विच सोच नहीं लियांदी बाबे जेठे ने जानदे ने दुनियावी रिश्ते नालों ब्लड रिलेशन नालों परिवारक संबंध नालों गुरु का संबंध अपने सेवकां नाल वध के है। जे गुरु नूं खुश करना है तो सेवा करनी पवेगी, चाहे कोई दिलबंद है, फरजंद है, दामाद है, पुत्र धियां ने, सेवा वाले नूं ही सफलता है। हुण माता भानी बचपन तो ही गुरु अमरदास जी की सेवा करते ने, बजुर्गों की करते ही ने ना बच्चे, गुरता गद्दी ते बहण तो बाद ते करनी करनी है। मिलदा की है? कहिंदे सतगुर की सेवा अत सुखाली, जो इच्छे सो फल पाए। अत सुखाली का भाव है अत का सुख देने वाली, हर प्रकार का सुख देने वाली है। जो भी तुहाडी इच्छा होगी, योर ऑल डिजायर्स विल बी फुलफिल्ड। कहिंदे कोई इच्छा अधूरी नहीं रहेगी जे गुरु की सेवा करोगे। खैर बाणी च एक जगह होर आउंदा है, सकियत ते नर जालप भणै गुर अमरदास सो प्रसन्न जेहे। जिन्हें सेवा करके गुरु अमरदास नूं खुश कर लिया उहदा जीवन सफला हो गया। सेवा च लगे बाबा जेठा जी, बौली साहब बन रही है। तुसीं एक बचन सुनिया होना भी जेड़ा बौली च इशनान करे ना गोइंदवाल उहदी 84 कटी जांदी है, जे 84 पौड़ियां ते 84 जपजी साहब दे पाठ करे। अच्छा कोई गैर सिख इस गल दा खंडन करे ते मन सकदे आ जी, उन्हां दा अपने धर्म विच अकीदा है, सिखी च नहीं। साडी मुश्किल यह है, लिबास भी साडे वाला ही पाउंदे ने, रूपरेखा भी सिखां वाली, स्टेज भी प्रबंधक अपनी दिंदे ने सिखां दी, और स्टेज ते बह के करनगे ना जी ये वादू दियां गल्लां, मुक्ति की हुंदी है? इदां कहिंदा गोइंदवाल कोई मुक्त होवेगा? गुरु च शक्ति नहीं, गुरु आम इंसान है। इन्हां मूर्खां ध्यान नाल बाणी पढ़ी नहीं है, जे पढ़ी हुंदी ते संगत नूं जोड़ दे ना के तोड़ दे। जदों मैं तुहानूं रोज स्टेज ते बह के आखूं भी गुरु च करामात ही नहीं है, गुरु कुछ दे ही नहीं सकदा, तेरे रोग नहीं दूर करदा, सोग नहीं हरदा, ते तू एक दिन हाथ जोड़ देने भी गुरुद्वारे अंब लैण आउणा मैं जे गुरु मेरी झोली नहीं भर सकदा। ते फिर कहिंदे जी देहधारियां नाल लोक जुड़ गए ने, जुड़ना ही है। जदों तुसीं खुद खुदा दे दर ते बह दें कह देंदे हो बह के भी गुरु दे पले कुछ नहीं है, तो लोग कहिंदे फिर की लैण आउणा इत्थे। बाणी दा कदे फुरमान ध्यान नाल पढ़ी की गुरु अमरदास मुक्ति दिंदा है? महाराज कहिंदे ने गुर अमरदास परसी है, ध्यान लही है पौ मुख है, गुर अमरदास परसी है अपाओ लब्भै गौ चुक है। जिन्हें गुरु अमरदास परसिया समझो अकाल पुरख की सेवा कर ली, उहदा कहिंदे ने गौ चुक है, आवागमन मुक गया, उहदी 84 कटी गई। जिहड़ा गुरु अमरदास दे दर की सेवा करेगा, ऐसी महानता है गुरु अमरदास दे दर की। अपाओ लब्भै प्रेम नाल परमात्मा लब जांदा जिहड़ा किसे नूं मिलदा नहीं है। खैर हुण सेवा नाल तख्तो ताज मिलने ने, बौली दी सेवा चले ते जिवें संगत सेवा करे उदां ही घर दमाद सेवा करदा है। बाबा जेठा सिर ते टोकरी है मिट्टी दी, लिबास मिट्टी नाल लिबड़िया है। वह जेड़ियां मखियां उड गई सी ना जदों मिठा मुक गया सी, पैसा मुकया तो रिश्तेदार दौड़ गए सी, अज वह वापस आ गए ने। वापस इसलिए आए ने भी साडा फरजंद, साडा दिलबंद हुण वड्डियां नालों दी सांझ बन गई है, हुण सोढ़ियां दा रिश्ता भल्लियां नाल जुड़ गया है। वो कहिंदे चलो मिली आईए,
गुरु नानक कुल कायनात दे मालक दे घर नाल सांझ पै गई है साडी। गोइंदवाल साहब आए महाराज दा हुक्म है पहले पंगत पाशे संगत लंगर छकिया लंगर छके गुरां दे कोल आए एक वार भी सिर नहीं चुकाया। कारण यह है भी असी मुंडे वाले ये कुड़ी वाले यह मुछां नूं ता दे के खलोते ने। बापू नूं कहिंदे धूल संग शादत सरबंगा बस्तर मलीन कुढंग कुरंगा कहो सबन कुल लजया खोई कर ससुरार मित्र का ढोई। कपड़े लिबड़े वेख के मिट्टी का टोकरा वेख के कहिंदे ओए सोडियां दा काका सोडियां दा फरजंद ते धोवे सहुरियां घर मिट्टी। सेवा भावना का इन्हों पता कोई नहीं जात का हंकार पैसे का हंकार इन्ना सी। लाज ला दिती है तू साडी कुल नूं नक वढ़ा दिती है तू सोडियां दी। कहिंदे गुरु अमरदास कार अनुचित आपने दीन लाज कुटंब ना तुमने चीन। इते बच्चा है तुसी ते समझदार सी ना घर दा माद सी तुहाडा सोडी बंश दा फरजंद सी ते तुसी कोई चंगा कर्मी करवा लेंदे क्यों मिट्टी पा रहे हो इहदे सिर विच। इन्ने लाज लाई है सानू। गुरु रामदास सिर चुका के खलोते ने टोकरा रख के हाथ जोड़ के बेनती की महाराज जात दा वरण दा पैसे दा माण है इन्हां नू कोई बचन ना कढ दिओ इन्हां नू बख्श दिओ मेरा परिवार है। गुरु अमरदास पातशाह रौं विच आके कहिंदे सोडियो गल सुनो तुहानू की लगता है भी इहदे सिर ते मैं जिहड़ा मिट्टी का टोकरा चकाया है ये कोई बुरा कर्म करवाया है। इहदी सेवा इहदी भावना इहदा सजदा इहदा सिर निवाउणा गुरु दे अगे सफला हो गया। जिहनूं तुसीं मिट्टी का टोकरा समझदे हो तिन्नां लोकां दा छतर चलाया है जेठे दे सिर ते मैं। जिन्हों तुसीं एक कटा मिट्टी समझदे हो ना बस्तर लिबड़े ने इउं समझ लो एक केसर दे छिटे ने। एक गल होर सुन लवो तुसीं हंकार कीता है जिस मन दे भांडे विच हंकार होवे उत्थे रब नहीं टिकदा इनू छतर मिलेगा। अमरदास अमृत छतर गुर रामह दियो तुसीं हंकारी हो तुहानू नरक मिलना है। वाद अहंकार नाहीं प्रभ मेला जेड़े मन दे भांडे विच हंकार होवे उत्थे रब नहीं टिकदा। जिथे रब ना होवे उत्थे सचखंड खुस गया उत्थे नरक है। नरकी तुहानू पाउणा सी सोडियां नू कर्म चंगे ने तुहाडी वंश विच जेठा पैदा होया और इस भाई जेठे ने साडे अगे हाथ जोड़ के तुहानू रख लिया है अज ते रहिंदी दुनिया तक इस बाबे जेठे करके सोडियां दा नाम प्रगट रवेगा। बाणी दा फुरमान है बोहित हो विधत है निर्मयो सब संगत कुल उदरण गुर अमरदास कीरत कहै त्राह त्राह तुव पा सरण। जेड़ा हाथ जोड़े उन्हूं बख्श दिंदा गुरु अमरदास कहिंदे इन्ने सेवा करके मैनू वस कर लिया है और इसे सेवा करके गुरु नानक दे तख्त दा चौथा वारस मैं इनू थापिया। इहदा नाम रखिया सी जेठा घरदिआं ने ते जेठे दा मतलब है बुलंद वड्डा समर्थ। जाओ अज तो रुतबा भी इनू गुरु नानक दे तख्त दा सब तो बुलंद मैं बख्श दिता। गुरु नानक दे दर दे चौथे वारस बने किवें बने हुक्म रजाई जो चलै सो पवै। खजाना जेड़ा हुक्म विच चलदा है उही खजाने विच पैंदा है। 1631 बिक्रमी भादरों सुधी त्रौदसी बाबा जेठा गुरु रामदास बने। एक जोत शरीर चाहे लैदा ने जोत ओहा जुगत साई सहकाया फेर पलटी है। हर पाया सतगुर बोलिया हर मिलिया पुरख सुजान जियो
रामदास सोढ़ी तिलक दिया गुर शब्द सच निशान जी सोढ़िया दे बाबा रामदास नूं गुरु नानक दा वारस थापिया गया अपने हुंदिया गुरता गद्दी बख्शी और समुची लुकाई नूं चरणा विच बिठा दिता सब सिख बंदप पुत भाई रामदास पैरी पाया चरणा नाल ला दिता राज जोग तख्त दीयन गुर रामदास राज जोग दे तख्त दा वारस बनाया। एक एदा तख्त है कहिंदे प्रथमे नानक चंद जगत भयो आनंद तार न मनुख जन कियो प्रगाश खुदा गुरु नानक बनके मनुखता नूं तारन लई प्रगट सी उहदे तख्त दा वारस बाबा रामदास बनिया अमृत सरोवर बनाया गुरु अमरदास दे हुकम विच गुरु का चक स्थापित कीता जिहदा नाम गुरु अर्जन साहब ने रामदासपुर रखिया सरोवर करके अमृतसर हो निबड़िया। मैं एक बचन कह के फतेह बुलावा देखो सब गुरधामां दा अदब ते सत्कार पर क्यों हरिमंदर साहब की महिमा अपरंपार है कहिंदे डिठै शब्बै थाव नहीं तुद जिहिया क्यों जी बद्धो पुरख विधाते तां तूं सोहिया क्योंकि गुरधाम तीरथ साधुआं संतां संगतां ने बनाए होंदे ने पर हरिमंदर साहब खुदा ने आप गुरु अर्जन गुरु रामदास बन के विधाता ने बनाया है गुरु अर्जन प्रतक हर गुरा ने बनाया है। और याद रखियो एक बन्ने लाहौर दी चूना मंडी वल ध्यान मारियो ते दूजे बन्ने ध्यान मारियो हरिमंदर साहब वल बाबे रामदास वल बाणी कहिंदी है श्री गुरु रामदास जयो जय जग मह तय हर परम पद पायो ऐ गुरु रामदास जय जयकार है तेरी। लोग कहिंदे हुंदे सी चूना मंडी वाले बाबे जेठे नूं वेख के ए विचारा अनाथ है ए जतीम है। अज वेखो का थोड़ा जिहा ध्यान मार के जिसनू जतीम कहिंदे सी ओदा दर हरिमंदर साहब लखां जतीमां दा आसरा बनिया होया है। जिहड़े कहिंदे सी ना ओ गलियां दे विच चूना मंडी लाहौर बाबा जेठा नंगे पैरी तुरिया फिरदा है अज वेखो गुरु रामदास दे दर ते हरिमंदर साहब लखां दे गलीचे विशे होए ने कदमां तले ते सैकड़े राजे कदम बोसी करदे ने कदम चुमदे ने उहदे। इत्थे लोग कहिंदे सी विचारे जेठे दा घर है नहीं है इहदे सिर ते छत है नहीं है अज वेख उहदा सोने दा घर हरिमंदर साहब बनिया होया है। इत्थे लोग कहिंदे सी विचारे दे पाटे कपड़े ने जा के हरिमंदर साहब वेख लखां दे रुमाले रोज ही बदले जांदे ने ऐसी अजमत दा मालक गुरु रामदास है। एक उठिया ओ कहिंदा अठी पैरी रोटी नहीं जुड़दी जेठे नूं जा किते जाके हरिमंदर साहब वेखी अज डेढ़ तो 2 लख बंदा रोज बाबे रामदास दे दर तो ढिड भरवी रोटी खा के मुड़दा है ये गुरु रामदास की पहुंच है। कहिंदे इहदा टिकाणा कोई नहीं जा वेख गुरु का चक अमृतसर अज लखां वपारियां दा टिकाणा बनिया होया है। वह भी तो दिन सी ना जदों लाहौर दियां गलियां दे विच भाई हरदास अपने पिता दे घर नूं ताला ला के बासर के गया सी बाबा जेठा मैं समझदा हाँ ताले तो इन्नी नफरत हो गई बाबे जेठे नूं किधरे गुरु रामदास दे घर हरिमंदर साहब जाई 24 घंटे ही तन दी खुराक लंगर मन दी खुराक कीर्तन चलदा है उहदे घर नूं कदे जिंदरा नहीं लगदा। ये बाबे रामदास की खेड़ है नूं बाणी कहिंदी है प्रतख देहे पार ब्रह्म स्वामी आद रूप पोखण भरण सतगुर गुर सेव अलख गत जाकी श्री रामदास तारण तरणन। खाली ने ना जेड़े जेड़े हरिमंदर साहब गए गुरु रामदास की कदम बोसी की वह भांडे भर गए मन की झोली बाणी नाल तन दी झोली पदार्था नाल भर गई ताहे कहा परवाह काहू की जाकै बसीस तरियो गुर हाथ
जिहदे सिर ते गुरु रामदास का हथ है उहदे रोग सोग मिटणगे। वह परवाह ना करो, बकायदा शर्त यह है भी गुरु रामदास दे दर ते दीन होके झुकना पवेगा। जो सरण आवे तिस कंठ लावे। ऐसी महान बुलंद हस्ती नूं आपां याद कर रहे हाँ, सिखां दे चौथे गुरु। अज उह जिथे निर्गुण जोत भी ने, सरगुण चोला त्याग चुके सन, शब्दा अवतार भी ने, हुण किहदे नाल जुड़ना है? वाहो वाहो बाणी निरंकार है तिस जे वडियावर ना कोई, पोथी परमेसर का थान, सब सिखन को हुक्म है गुरु मान्यो। ग्रंथ इथे विचार नूं दास संकोचदा है। पंथ दे महान कीर्तनीए भाई सरबजीत सिंह जी पटना साहब वाले आ गए ने, इसे तरह ही आप संगत ने अदब सत्कार विच बैठे रहना, तुरकी बाणी सरवण करनी, खंडे दी पौल छको, गुरु वाले बनो, ये जीवन सफला होवे। ये जेड़ी युवा साड़ी पीढ़ी है, बच्चे महान उपराला करके आप संगत दे सहयोग नाल समागम करवाउंदे ने, ये लाग इसे तरह ही लगी रवे। आप संगतां वध चढ़ के साथ दिया करो। ये गुरद्वारे सिखी नूं प्रफुल्लत करन दा केंद्र ने, और सिखी समागमां नाल ही प्रफुल्लत है। गुरु द्वारा होए सोजी पाए सी प्रबंधक जना दा धन्नवाद। गज वज के फतेह बुलाओ जी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।